दोस्तों मेरे हिसाब से यहाँ पे इस तरीके का काम बिल्कुल नहीं होना चाहिए था। यहाँ पे एक नैन ट्रैप का इस्तेमाल होना चाहिए था, क्योंकि ये आपकी बाहर की जो स्मेल बदबू है वो अंदर की साइड को देगा, तो काफ़ी आपका आसपास के क्षेत्र में काफ़ी स्मेल आएगी। अगर ये ऐसी जगह हो रखा है तो ये बिल्कुल गलत है। यहाँ पे नैन ट्रैप का इस्तेमाल होना चाहिए था। बाकी आप लोग समझदार हो, खुद कमेंट करके बताना क्या ये तरीका सही था। मेरे ख्याल से तो बिल्कुल भी सही नहीं है। यहाँ पे नैन ट्रैप का इस्तेमाल होना चाहिए था, क्योंकि जो बाहरी गैस है, स्मेल है, बदबू है, उसको रोकने के लिए मात्र एक उपाय नैन ट्रैप है। क्योंकि नैन ट्रैप के अंदर पानी रुकता है, जिस वजह से बाहर की गैस, स्मेल, बदबू वो अंदरली साइड नहीं आती है। और ये प्रॉपर काम स्टिक मजबूत माना जाता है।